हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अर्जुन। आप देख रहे हैं गेट हेल्दी विद डॉक्टर अर्जुन। आज हम बात करेंगे छोटे बच्चों में, शिशुओं में हिचकी आना, हिकअप्स बोलते हैं, हिकअप्स इन चाइल्ड, उसके आयुर्वेदिक उपचार के बारे में। आमतौर पे यह हानिकारक नहीं होता, लेकिन किसी किसी बच्चे को ज़्यादा हिचकी आना तो ये इस वजह से होता है कि पेट में हवा चला चला जाना, या ज़्यादा दूध पी रहे हैं उसके साथ हवा जाना, इससे डायफ्राम सिकुड़ जाता है। उस वजह से हिकअप्स आते हैं, हिचकी होती है, बच्चों को दिक्कत होती है। तो उसमें सबसे पहले जो हम देते हैं, कुटकी चूर्ण देते हैं, वो हम शहद के साथ थोड़ा देते हैं उनको। और स्वर्ण गैरिक देते हैं, वो भी शहद के साथ देते हैं। इसे हम 2 या 3 दिन देते हैं, इससे काफ़ी आराम मिल जाता है। जो पेट फूला हुआ है वो भी सही हो जाता है। और ऐसे उन्हें पानी ज़्यादा पिलाना है बच्चों को, और ध्यान रखना है, गुनगुना पानी देना है। ऐसे आयुर्वेदिक उपचार की जानकारी के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब करें।